लेगो का वीडियो। तो गाइस आप देख सकते हैं हमें ऐसा पूरा बनाना है। तो हम पहले बनाएंगे इंसान, पुलिस मतलब और चोर, और यहाँ पे जो बोर्ड दी हुई है वो बनाएंगे। उसके बाद हम बनाएंगे हेलीकॉप्टर। तो गाइस चलिए अब हम इसे खोलेंगे। तो गाइस हमने पार्ट्स निकाल दिए हैं। तो ये है हेलीकॉप्टर के पार्ट्स। हमने मिलाए नहीं है, नहीं तो फिर इसे निकालने में और इसे निकालने में बहुत मेहनत होती है। हमने बहुत मेहनत से इसको अलग किया है गाइस। हाँ। तो गाइस ये है बोट्स के पार्ट और पुलिस के पार्ट्स और चोर के पार्ट्स, और इसमें पैसे हैं और हथकड़ी है। तो अब चलिए हम इसे बनाएंगे। तो चलिए हम इसे बनाएंगे। हम पहले बनाएंगे एक पुलिस को। तो ये है पुलिस का पूरी बॉडी। अभी हम इसका लगाएंगे हेड। तो ये देखिए ये है एक हेड। यहाँ पे एक स्लॉट दिया रहता है और इसमें एक गोला दिया रहता है बीच से छेदा, और इसमें फिर ऐसे करके आपको घुसाना होगा। उसके बाद इसकी जो पैंट है वो लगानी है। ये ऐसे नीचे ऐसे दिए रहते हैं, उसमें ये ऐसे लगाना है, और यहाँ और फिर हम लगाएंगे इसकी हैट। तो गाइस देख सकते हैं ये है एक हैट, हम इसको लगा रहे हैं। नहीं तो हैट नहीं लगाएंगे तो पुलिस टकला है। हाँ। तो ठीक है, लगा दिए हैट। तो हमारा पुलिस रेडी हो चुका है। अब हम बनाएंगे बोट को। तो बोट में हमने लिया पहले नीचे का उसका पार्ट, उसके बाद हमने लिया है एक स्क्वायर ग्रे कलर का स्क्वायर जैसा, और यहाँ पे हमने ऐसे इसको दबा के प्रेस करके लगा दिया। अब हम लगाएंगे ये वाला दोनों स्लॉट। तो अब हम लगा दिया। तो हमने लगा दिया है अब बोट का स्लॉट। अब हम इसे हैंडल लगाएंगे। अब हम इसे हैंडल लगाएंगे। देखिए ये यहाँ पे एक स्लॉट दिया हुआ है, इसमें हमें ऐसे करके घुसाना है। लगाया हैंडल। और गाइस ये कितना अच्छा है पता है, ये हैंडल हिलता भी है गाइस। ये देखिए ऐसे ऐसे पीछे भी जाता है, देखिए। आओ हाँ ये देखिए ऐसे फिर ऐसे। तो अब हम बनाएंगे चोर को। तो जैसा हमने पुलिस में किया था, इसके हाथ नीचे कर दिया हमने, और हम पहले लगाएंगे इसका हेड जैसे कि हमने पुलिस में पहले लगाया था। तो ये देखिए यहाँ पे ये एक स्लॉट है, यहाँ पे हम ऐसे करके ये देखिए गाइस ऐसी है चोर। ऐसा हमको बनाना है चोर को, और ये ऐसा पैसा लेके भाग रही है। तो 100 हमने रुपया। इसका हेड लगा दिया है। अब हम लगाएंगे इसकी बाल। अब हम लगाएंगे इसके पैर। मेरे पास है, लीजिए। ठीक है, तो ये रहे पैर, हम अब लगा देंगे। ये हो गई चोर रेडी हो गई गाइस। हमारी चोर रेडी हो गई। तो ये गाइस देखिए तो ये हमारी एक भूल हो गई थी इस बोट में। हमने यहाँ पे जो दिया हुआ था स्लॉट यहाँ पे लगाया नहीं था हमने। हाँ भुलक्कड़ है इसलिए। ठीक है गाइस ये देखिए लगा दिया है। ये बोट रेडी है, बोट भी रेडी है, और पुलिस और चोर भी रेडी है। तो गाइस अब हम हेलीकॉप्टर बनाएंगे। ठीक है, तो ये है हमारा हेलीकॉप्टर का बेस। हाँ का बेस। हमने इसे अभी तैयार नहीं किया है। आप देख सकते हैं अगर इसको हमने तैयार कर दिया, ये ऐसी शाइनिंग मारेगा आपको तो पता ही नहीं चलेगा, बहुत ही सुंदर दिखेगा ये। तो हाँ अभी ये देखिए गाइस इसमें कितना सुंदर दिख रहा है। तो पता चली जाएगा कि इसमें जितना सुंदर है वो असली में है क्या उतना सुंदर है। हाँ तो अब हम लगाएंगे इसका ये हैंडल नीचे वाला लैंड होने वाला। तो पहले हम हैंडल में लगाएंगे ये एक चीज़ है जो कि इसमें ज़रूरी बहुत ज़रूरी है, और यहाँ पे हमने लगा दिया। अब ये हमें एक चीज़ है, इसको हमें उल्टा करके यहाँ पे ऐसे घुसा देना है, जैसे कि मैंने अभी घुसा दिया। तो गाइस मैं इसे दिखाऊंगा बनाने के बाद, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय गाइस। बाय गाइस। तो गाइस फाइनली हमारा हेलीकॉप्टर रेडी हो चुका है। गाइस अब हम इसका क्लोजअप व्यू दिखाते हैं जरा।
एक मिनट गाइस, हाँ ये देखिए गाइस, बहुत कूल है ना गाइस, ये हाँ, घूमता भी है। देख सकते हैं इसमें जैसा है वैसा ही एकदम इसमें। ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये खुलता भी है, बंद भी होता है, कितना मस्त है। मस्त और ये घूमता भी है, देखिए। और ये टॉर्च ऊपर फोन में नीचे लग होती गया। है। ये देखिए गाइस, एक मिनट, हाँ देखिए और घूमता इसका है। ये वाला भी घूमता है। ये भी छोटा फैन है, वैसे नहीं, हटिए। ये देखिए गाइस, एक मिनट, अरे रुकिए मैं पकड़ता हूँ। हाँ आप पकड़िए। ये देखिए कितना मस्त घूमता कितना है ना। तेज घुमा गाइस। और ये वाला भी मैं तेज घुमा के दिखाता हूँ। ठीक है, अभी हो गया। चलिए, तो अब हम इसके साथ खेल कर दिखाएंगे। तो पुलिस इसमें बैठता है ना, बैठाओ ना। हाँ रुकिए, हमने हाई नहीं खोला था। हाँ, हम तो बैठा नहीं सकते थे, तो उसके अंदर सीट है गाइस, उसके पैर मोड़कर। तब तक मैं गाइस ना, मैं चोर को बोट पर बैठाती हूँ और वो पुलिस को हेलीकॉप्टर में। ठीक है गाइस। तो गाइस मैंने इसको बैठा दिया है गाइस, ये एक हाथ से हैंडल भी और पकड़ा है। मैंने भी इस पुलिस को इसके अंदर बैठा। ये देखिए गाइस, एक मिनट दिखाइए। ये देखिए इतना मस्त है ये। तो अब हम इसके साथ खेल के आपको दिखाएंगे। पैसा कहाँ गया? हाँ ये देखिए गाइस, ये 100 रुपीज़ है। कितना क्यूट है ये, छोटा छोटा है, बहुत छोटा है गाइस, मेरे उंगली के जितना भी नहीं है। ये देखिए सिर्फ इतना सा ही है। हाँ, बहुत और आप cute देख है। सकते हैं ये हथकड़ी भी कितनी क्यूट है। हाँ, तो अभी हम इसको क्या करेंगे, ये पुलिस इसको पकड़ लेगा और इसको हथकड़ी पहना देगा। कैसा आइडिया है? ठीक है। तो गाइस हमने ये देखिए इसको हथकड़ी पहना दी है, इसको आ भी गई। एक चीज हुआ है, इस चोर ने मेरा हाथ काट दिया। ठीक है, नाटक मत कीजिए, आपका हाथ यहाँ है, निकालिए अंदर से। हाँ ठीक है। एक्चुअली में हाँ, और अभी गाइस ये पता है, ये यहाँ पे ये देखिए बहुत कूल थिंग है। हाँ गाइस, ये हेलीकॉप्टर, अरे गिर गया, पकड़िए आप हेलीकॉप्टर। हाँ, इसके पीछे ना, जो पीछे है ना, अरे उठाइए। यहाँ पे ये क्यों दिया हुआ है बोलूं? एक कमाल है, देखिए ये ऐसे खुलता है और इसके अंदर जगह भी है गाइस, इसमें चोर को रखना है। कितना मस्त है गाइस। हुई ना। तो अब हम इसको इसके अंदर चोर को डाल देंगे। ये हथकड़ी पहनी हुई चोर है। अभी हम तो गाइस आप देख सकते हैं, हम अब इसे अंदर डाल रहे हैं। इसको हमने पैर फोल्ड कर दिया है, तो ये चले गए अंदर। अब हम ये देखिए गाइस कितना मस्त बंद हो गई। हाँ ये देखिए गाइस, अब ये बंद कर रहे हैं हम। अब हम इसे बंद कर देंगे। ये आ गई बंद। तो और आप देख सकते हैं पुलिस वाले साइड से, आप देख सकते हैं पीछे दिखती है। हाँ गाइस, तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ मिलके सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।